नमस्कार एंड वेलकम टू टुजार्ड्स ऑटोमोबाइल्स। चलिए करते हैं शुरुआत ऑटो न्यूज की। जीप ने कंपास के BS6 कंप्लायंट 2 वेरिएंट्स लॉन्च किए हैं। लॉन्गिट्यूड और लिमिटेड प्लस वेरिएंट्स की प्राइस है 21.96 लाख और 24.99 लाख एक्स शोरूम पैन इंडिया। बुकिंग और टेस्ट ड्राइव जीप के सभी 80 डीलरशिप पर अवेलेबल है। ये दोनों टर्बो डीजल वेरिएंट्स 9 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आएंगे। BS6 कंप्लायंट 2 लीटर डीजल इंजन की 174 PS पावर और 350 Nm टॉर्क रहेगा। जीप कंपास के ये दोनों वेरिएंट्स ऑल व्हील ड्राइव में आएंगे। 1 अप्रैल 2020 से इंडिया में BS4 व्हीकल्स की सेल बंद हो जाएगी। जीप का स्ट्रेट कंपटीशन हैरियर, हेक्टर और सेल्टोस से होता है। आपका क्या विचार है जीप कंपास के बारे में? कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहिए, शेयर करते रहिए हमारे साथ।